तो दोस्तों स्वागत है आप लोगों का हमारे देसी उपचार टिप्स यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज हम बताएंगे खांसी कैसे रोकें और घरेलू उपाय से खांसी को कैसे जल्दी से भगाएं। और आप लोगों को पता है खांसी होने पर क्या क्या दिक्कतें होती हैं। तो चलिए आज जानते हैं खांसी के ज़बरदस्त नुस्खे। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखना। अदरक का सूखा हुआ रूप सोंठ होता है। इस सोंठ को पीसकर पानी में खूब देर तक उबालें। जब 1/4 रह जाए तो इसका सेवन गुनगुना होने पर दिन में 3 बार करें, तुरंत फायदा होगा। काली मिर्च, हर्रे का चूर्ण, अडूसा तथा पिप्पली का काढ़ा बनाकर दिन में 2 बार लेने से खांसी दूर होती है। हींग, काली मिर्च और नागरमोथा को पीसकर गुड़ के साथ मिलाकर गोलियां बना लें। प्रतिदिन भोजन के बाद 2 गोलियों का सेवन करें। खांसी दूर होगी, कफ खुलेगा। और दोस्तों पानी में नमक, हल्दी, लौंग और तुलसी पत्ते उबालें। इस पानी को सानकर रात को सोते समय गुनगुना पिए। सुबह खांसी में असर दिखाई देगा। नियमित सेवन से 7 दिन के अंदर खांसी का नामो निशान नहीं रहेगा। दोस्तों ये जो मैंने सारे उपाय बताया ये बहुत ही फायदेमंद है। इसको ज़रूर ट्राई करना घर पे। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना। और जो इस चैनल पर नया आया है वो इस चैनल को सब्सक्राइब करे और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। थैंक यू।